गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज हिंदी की कक्षा में पाठ 4 चिड़िया का संसार नामक कविता की दोहराई होगी। दोहराई मीन्स रिवीजन। इसमें मैं आपको कविता की एक्सप्लेनेशन करके बताऊंगी। कविता में क्या बताया गया है उससे रिलेटेड क्वेश्चन जो हैं वो पेपर में आएंगे। सो बी केयरफुल व्हाइल रीडिंग द पॉइंट। कविता। सबसे पहले मेरे घर का अंडे जैसा था आकार, तब मैं यही समझती थी बस इतना सा ही है संसार। इस पैराग्राफ में क्या बताया गया है कि एक चिड़िया है, वो पहले अंडे में होती है। जब चिड़िया का बच्चा होता है तो वो बच्चा पहले अंडे में होता है, तो उसको पहले यही लगता है कि अंडा ही उसका घर है। तो उसको यही लगता है कि सिर्फ यही उसका संसार है, अंडा ही उसका संसार है। फिर मेरा घर बना घोंसला सूखे तिनकों से तैयार, तब मैं यही समझती थी बस इतना सा ही है संसार। फिर जब अंडे से बाहर आती है चिड़िया, तब वो उसकी माँ जो है वो घोंसला तैयार करती है अपने बच्चों को रखने के लिए। और वो घोंसला किससे बना है? सूखे तिनकों से। तिनका होता है घास का तिनका, वो सूख जाता है तो उसको तिनका कहते हैं। हरी घास जब सूख जाती है उसे सूखा तिनका कहते हैं। उन्हीं तिनकों को जोड़ जोड़ कर एक चिड़िया अपना घोंसला बनाती है, तो उस चिड़िया को ये लगता है कि सिर्फ उसका संसार सिर्फ एक घोंसला ही है। फिर मैं निकल गई शाखों पर, हरी भरी थी जो सुकुमार, तब मैं यही समझती थी बस इतना सा ही है संसार। फिर जब चिड़िया घोंसले से बाहर आई तो वह टहनियों पर आई। शाखा मीन्स टहनी। टहनी होती है जब पेड़, आपने देखा होगा पेड़ की टहनी, ब्रांचेस ऑफ द ट्री, उसको शाखा कहते हैं, टहनी कहते हैं। उस शाखा जो है वो हरी भरी है और कोमल है। सुकुमार मीन्स कोमल है, मुलायम है। वो टहनियों पर आना शुरू कर देती है चिड़िया, तब उसको यही लगता है कि सिर्फ ये टहनियाँ ही उसका संसार है। आखिर जब मैं आसमान में उड़ी दूर तक पंख पसार, तभी समझ में मेरी आया बहुत बड़ा है ये संसार। फिर लास्ट में जब वो उड़ना सीखती है, उड़ते उड़ते जब वो दूर आसमान में चली जाती है, अपने पंख फैलाकर उड़ती है, तब उसको समझ आता है कि ये संसार बहुत बड़ा है। आसमान में चिड़िया क्या करती है? पंख फैलाकर दूर तक उड़ती है। तो उसको समझ में आता है कि ये संसार जो है वो बहुत बड़ा है। तो आज हमने क्या पढ़ा है? पहले स्टैंजा में हमने पढ़ा है कि चिड़िया अंडे को अपना संसार मानती है, दूसरे में घोंसले को अपना संसार मानती है, तीसरे में शाखाओं को जो हरी भरी हैं और कोमल हैं उनको अपना संसार मानती है। पर लास्ट में जब वो पंख फैलाकर उड़ना सीखती है और दूर आसमान में उड़ती है, तब उसको समझ आता है कि ये संसार तो बहुत बड़ा है। तो आपने इस चैप्टर में दैट एक्सरसाइज और इसके वर्ड मीनिंग, शब्दार्थ भी लर्न करने हैं। तो बी केयरफुल, आप इसकी रीडिंग अच्छे से करना, अच्छे से इसको पढ़ना, इसको समझो इसमें क्या कहा गया है, देन यू विल बी एबल टू गिव आंसर। थैंक यू।